أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله في ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. یہ سب احکام مذکورہ خداوندی ضابطے ہیں, اور جو شخص اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو ایسی بہشتوں میں داخل فرمائیں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی, ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے, اور یہ بڑی کامیابی ہے. اور جو شخص اللہ اور رسول کا کہنا نہ مانے گا اور بالکل ہی جو کچھ ضابطوں سے نکل جائے گا اس کو آگ میں داخل کر دیں گے اس طور پر کہ وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے, اور اس کو ایسی سزا ہوگی جس میں ذلت بھی ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 13 اور 14 دو آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی. قرآن پاک کا یہ اسلوب اور طریقہ اور ضابطہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ عقائد اور احکام کے بیان فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ ماننے والوں کی ترغیب اور اس کی فضیلت بیان کرتا ہے, اور نہ ماننے والوں کی ترہیب اور اس کو سزا کی اس کو خبر دیتا ہے. تو ان دونوں آیات میں اللہ تعالیٰ نے ماننے والوں کا بھی بیان کیا ہے اور نہ ماننے والوں کا بھی بیان کیا ہے. یعنی اوپر جو دو آیتوں میں آیت نمبر 9 اور 10 میں جو وراثت کے احکام بیان کیے گئے, ان احکام کے ماننے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت سنائی, اور نہ ماننے والوں کا ذکر جو آیت نمبر 13 میں ذکر کیا گیا ہے, نہ ماننے والوں کو اس کو وعید سنائی. تو ان دونوں آیات کریمہ میں دو طبقوں کا بیان کیا گیا ہے. ایک تو ماننے والوں کا جو مکمل کیا ہے, مطیع کامل ہے, یعنی مکمل شریعت پر عمل کرنے والا, شریعت سے باہر جانے والا نہیں. تو ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, ایسے لوگوں کو ہم جنت کے اندر داخل کریں گے, ایسی جنت جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور باغات ہوں گے, ہر قسم کے لطف و انعامات کے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے انتظام کر رکھا ہوگا. اور اس کے بارے میں اللہ کیا فرما رہے ہیں, ذالک الفوز العظیم, اور کہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک الفوز الکبیر. تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, فوز کے معنی کامیابی کیا آتے ہیں, فلاح کے معنی آتے ہیں, مصیبت سے نجات پانا, کسی چیز کی کامیابی مل جانا, فوز کے معنی آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, ماننے والوں کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے, اور نہ ماننے والوں کے بارے مطلب طرح کیا فرما رہے ہیں, ذلت آمیز عذاب اور سزا اس کو ملے گی. تو گویا کہ دو طبقوں کا بیان کیا, ماننے والوں کا, نہ ماننے والوں کا. ماننے والوں کو کیا کہا, مطیع کامل, اور نہ ماننے والوں کو کیا کہا, عاصی کامل, یعنی جو شریعت مطہرہ پر مکمل عمل پیرا رہا, شریعت کی ہر چیز پر, شریعت کے ہر حکم پر اس نے عمل کیا, تو ایسے لوگوں کے بارے میں تو جنت کا وعدہ کیا. اور ایسے لوگ جو عاصی کامل ہیں, یعنی مکمل کفر اور شرک پر وہ جیتے رہے اور کفر اور شرک پر ہی اس کی موت آئی, تو ایسے لوگوں کو کیا کہا, ایسے لوگوں کے لیے ذلت آمیز عذاب ہوگا. اس بیچ میں تیسرے طبقے کا ذکر قرآن نے نہیں کیا. ایک تو مطیع کامل کا تذکرہ کیا جس کے لیے جنت کا وعدہ اول مرحلے میں, اس کو جہنم کے اندر ذرا بھی نہیں ڈالا جائے گا. کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ بالکل پہلے مرحلے میں جنت میں ڈال دیں گے, اور ایک ایسا طبقہ ہوگا جس کو جنت میں جانا ہی نصیب نہیں ہوگا, اس کو اول بھی نہیں آخر بھی نہیں. لیکن اس بیچ میں ایک تیسرا طبقہ ہے جس کو یہاں جس کا ذکر نہیں کیا گیا, وہ کیا ہے, گنہگار مسلمان, جس نے ایمان تو اس کے پاس تھا, ایمان کے ساتھ ساتھ اس نے کوئی نیک عمل نہیں کیا, شریعت کے خلاف زندگی گزاری, ایمان تھا, ایمان کی مایا اس کے دل کے اندر تھی,
चिराग टिमटिमाता हुआ चिराग, उसके अंदर हल्की सी रोज ईमान की जो है चाची रमक थी। तो ऐसे लोगों के बारे में फरमाया, हदीस शरीफ के अंदर आता है कि ऐसे लोगों को पहले जहन्नम में डाला जाएगा, और जहन्नम में डाल करके उसके जो है उसको पहले पाक किया जाएगा, मुजल्ला मुसफ़ा किया जाएगा। क्यों? इसे जन्नत क्या है? पाकीज़ा जगह है। पाकीज़ा जगह में मनहूस लोगों को और गंदे लोगों को नहीं डाला जाएगा। तो जो गुनाहगार आसी मुसलमान होंगे उसको जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा, और उसके गुनाहों की सजा पा करके, उसके दिल को पाक करके, उसके जिस्म को हर किस्म की आलूदगी से पाक करने के बाद फिर अल्लाह ताला उसको क्या करेंगे? जहन्नम से निकाल करके जन्नत के अंदर डालेंगे। ईमान अगर है तो कभी ना कभी वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा, जहन्नम से उसको निजात मिलेगी। लेकिन काफिर को, मुशरिक को, अल्लाह के नाफरमानों को, अल्लाह के बाकियों को जहन्नम से निकलना कभी भी नसीब नहीं होगा। ये तो आयत करीमा के अंदर दो तबकों का तस्किरा था जिसको मैंने आपके सामने बयान किया। अब मैं आपके सामने हदीस की रोशनी में एक आध हदीस बयान करता हूँ कि जो आयत नंबर 9 और 10 में वसीयत और जायदाद वगैरह की तकसीम के जो अहकाम और मसाइल बयान किए गए उसके बारे में एक आध हदीस बयान करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक आदमी 70 साल तक दुनिया में रहा, उसने नेकियां ही की, नेकियां की, नेकियां की, लेकिन मरते वक्त ऐसा इत्तेफाक हुआ कि उसने जुल्म की वसीयत करके, वसीयत की और जुल्म की वसीयत करके वो मर गया। जुल्म की वसीयत करके यानी जो शरीयत के मुताबिक अहकाम थे उसके खिलाफ उसने वसीयत की और वसीयत करके मर गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जहन्नम में चला जाएगा। सारी जिंदगी उसने ईमान पर जिंदगी गुजारी और जो है इबादत के अंदर उसने ज़िंदगी गुजारी, लेकिन जब मरने लगा तो मरते वक्त उसको शरीयत के मुताबिक वसीयत करना था कि देखो भाई इसको इतना मिलना, इसको इतना मिलना, इसको इतना मिलना, लेकिन वो शरीयत के खिलाफ उसने वसीयत की और शरीयत के खिलाफ वसीयत करके मर गया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जहन्नम में जाएगा। इसी तरीके से दूसरी हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मर्द या एक औरत 60 साल तक दुनिया के अंदर जीते रहे, मर्द औरत, मर्द हो या औरत हो, ये जीते रहे और शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारी, लेकिन मरते वक्त नफा और नुकसान की उसने परवाह नहीं की। यानी वरासत के जो अहकाम और मसाइल हैं उन अहकाम और मसाइल के मुताबिक उसने वसीयत नहीं की, बल्कि शरीयत के खिलाफ उसने वसीयत कर दी और जुल्म के जुल्म की वसीयत कर दी, नफा नुकसान की उसने परवाह नहीं की, और ये सब करके जो है वो दो मर्द हो या औरत हो उसका इंतकाल हो गया। तो ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चूँकि उसने शरीयत की परवाह नहीं की, मरते वक़्त उसने जुल्म की और नुकसान की वसीयत की, इसलिए उसको भी अल्लाह ताला जहन्नम के अंदर डालेंगे। तो ये जो अहकाम और मसाइल आयात नंबर 9 और 10 में बयान किए गए इसको हम लोग हल्के में लेते हैं। हम लोगों ने इसको क्या लिया? हल्के में लिया। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? ये अहकाम मसाइल बयान करके तिल्क हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की क्या हुदूद हैं। हद किसको कहते हैं? आखिरी किनारे को, किसी जगह के आखिरी किनारे को हद कहते हैं। मिसाल के तौर पर मस्जिद का किनारा क्या है? दरवाज़ा। उसके बाहर गए तो मस्जिद के बाहर है, अंदर आए तो ये मस्जिद के अंदर का हिस्सा है। तो आखिरी किनारे को, किसी जगह के आखिरी हिस्से को ऐसी लकीर जिसके आगे आदमी ना जाए। अब देखिए मुल्क की हद बंदी बनी रहती है, सरहद रहती है, ये बॉर्डर है, ये बॉर्डर के आगे फना मुल्क की सरहद शुरू होती है और इस मुल्क की ये वो हद के आगे फना मुल्क का हिस्सा शुरू होता। इसी तरीके से अल्लाह क्या फरमा रहे हैं? ये जो अहकाम और मसाइल बयान किए गए ये अल्लाह के हुदूद हैं, इसके बाहर नहीं जाना, इसके अंदर रह करके ज़िंदगी गुजारना। इसके अंदर रहकर ज़िंदगी गुजारने वालों को अल्लाह ने जन्नत का वादा किया और उसके बारे में फरमाया ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, बहुत बड़ी कामयाबी, हम उसको ज़बान से बयान नहीं कर सकते। इतनी बड़ी कामयाबी, इतनी बड़ी कामयाबी उसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन जो लोग हदूद से बाहर निकलेगा, सरकारी जो अहकामात होते उसके साथ साथ ऐलान भी होता, देखो भाई ये सरकारी कानून आज से नाफिज हुआ, आज से इसके खिलाफ जो करेगा उसको सज़ा मिलेगी। तो अल्लाह ताला ने हदूद मुतय्यन कर दी, देखो ये अहकाम मसाइल है, इसके खिलाफ मत करना, हद से मत निकलना,
अगर तुम इसके खिलाफ तुमने किया और इसके हुदूद जो अल्लाह ने मुतय्यन किए उन हुदूद से तुमने बाहर कदम रखा तो तुम्हारे लिए फिर जहन्नम है, यानी ईमान छोड़ करके काफिर अगर हो गए तो काफिरों के लिए जिल्लत आमेज क्या है, हमेशा के लिए जहन्नम है, और ईमान वालों के लिए हमेशा के लिए क्या है, जन्नत है। तो हम लोगों ने वरासत के मसाइल को, अहकाम को जितना सरसरी तौर पर लिया है उतना आसान नहीं है। सरसरी तौर पर हमने जो लिया है कि मरने के साथ वरासत के अंदर हिस्सा तकसीम करना, उसको हम आयल समझते। देखिए अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि ये अहकाम मसाइल अमल करने के लिए है। अल्लाह ताला ने इन अहकाम और मसाइल को बयान करके हुदूद को मुतय्यन कर दिया। इसके खिलाफ करना अल्लाह की नाराजगी को मोड़ लेना है, इसके खिलाफ करना है और इन हुदूद से बाहर कदम रखना ये जहन्नम के करीब जाना है। इसलिए अल्लाह ताला ने जो अहकाम और मसाइल बयान किए उसके मुताबिक ही हमको करना है, उसके खिलाफ नहीं करना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को शरीयत मुतहरा पर मुकम्मल अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभानक अल्लाह व बिहम्दिक।